बिसमकुम कॉलम शाह महिला फ़ारूकी के आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं फट चौधरी इफ्तार गद्दार ये कॉलम सात जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे को शायद हुआ था आइए सुनते हैं अगर कोई ये समझता है कि पाकिस्तानी सिर्फ धोखा खाने में माहिर हैं धोखा देने की उनमें अहलियत नहीं है तो वो बड़ी ग़लतफहमी का शिकार है हम अगर धोखा खाना जानते हैं तो हम धोखा देना भी जानते हैं ऐसा नहीं कि हम सिर्फ गिनी के एक सबक़ वजीर और उसके मुल्क के सदर के साले शनस पास्कल की शख्सियत से धोखा खाकर उसे गैर मामूली प्रोटोकॉल दे दें यहाँ तक कि वो मेड्रेड के हवाई अड्डे पर नशा वशा के स्मगल की हसत से शनाख्त कर लिया जाए बल्कि अगर हम धोखा देने पर आ जाएं तो हमारे मुल्क का एक मामूली क्लर्क इफ्तार चौधरी पाकिस्तान की जौहरी तवानाई के एक साइंसदान के तौर पर अमेरिका पहुंच जाता है और वहाँ उसकी पज़ीराई उससे कहीं ज़्यादा आला पैमाने पर होती है जिस पैमाने पर अभी हम लोगों ने कुछ साल पहले शुरुष पासकुल की पज़ीराई की थी गोया धोखा खाने में हम अमेरिका से कहीं ज़्यादा माहिर हैं हमने तो फिर भी एक ऐसे शख़्स को वजीर समझा जो चंद दिन पहले ही अपने उदे से हुआ था लेकिन अमरीका ने तो एक ऐसे शख्स को जौहरी तोानाई का माहिर साइंसदान समझ लिया जिसकी तालीम कॉमर्स यानी तजारत के शोबे में हुई थी यानी उसने जौहरी तोानाई का इल्म शायद तजारती अंदाज़ में हासिल किया था इसीलिए वो तजारती अंदाज में इस इम से फ़ायदा उठाने के लिए अपने मुल्क माशे वालदेन और भाई बहनों पर लानत कर अमरीका पहुँच गया जहाँ शुरू शुरू में तो उसकी पजीराई इस तरह हुई जैसे वो इफ्तार खान ना हो बल्कि अब्दुल्कदीर खान हो लेकिन फिर शेरनी की खाल उतरने के बाद अंदर से गधा बरामद हुआ अमरीका हो या यूरोप का कोई भी महजब मुल्क वो मुस्लिम मुल्कों में मौजूद ऐसे ही जौहर काबिल के फरार के मुंतजर और उनके चश्मबरा रहते हैं कोई साहब अपनी मुफलसी के बहाने सर सैद से अमदाद के ताले हुए तो उन्होंने कहा कि मैं तो खुद यूनिवर्सिटी के लिए पाई पाई जमा कर रहा हूँ मैं कहाँ से तुम्हारी मदद करूंगा लेकिन मैं तुम्हें एक तरकीब बताता हूँ तुम उस पर अमल करो मेरे खिलाफ बहुत सख्त जबान में तुम एक किताब लिख डालो जिसमें मुझे गाली देने से भी एतराज ना करो इन वो किताब हाथों हाथ बिक जाएगी और तुम्हारे दलिदर दूर हो जाएंगे सर सैद ने बदखाओं की नफसियात के बारे में जो बात कही है वो सिर्फ़ बद इंसानों पर ही नहीं बल्कि ख़ुद बदख्वा मुल्कों पर भी सदक आती है हाथ कंगन को अर्सी क्या है आप में से जिसको अल्लाह ताला ने चार जुमले गलत ग अंग्रेज़ी की लिखने की तोफ़ी अता की है वो इस्लाम और पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ कोई मोहमल सी किताब लिख दे यूरोप के किसी मरूफ नाशे से रबा करे और फिर देखिए वही मोहमल किताब कैसे गर्म केक की तरह फरोख्त होती है यूरोप के तमाम दानश्वर रेडियो टेलीविजन ये साबित करने में मसरूफ़ हो जाएंगे कि इस्लाम पर इससे ज़्यादा मुस्ंद किताब तो कोई लिखी ही नहीं गई हालांकि कुछ ही दिनों के बाद जब रंग गोरा करने वाला पाउडर साफ़ होता है तो नीचे से स्याह चेहरा निकल आता है तारीख़ गवाह है कि गद्दारों को हमेशा रोसियाई का सामना करना पड़ता है इंसान तो इंसान जानवर भी उन पर लानस भेजते हैं 16वीं सदी ईस्वी में जब मुगल बादशाह ने हिंदुस्तान के शहर गुजरात पर हमला किया तो वहाँ के हुक्मरान बहादुर शाह से उसका मुकाबला हुआ बहादुर शाह के यहाँ एक बोलने वाला तोता हुआ करता था जो पिंजरे में बंद रहता और बहादुर शाह के दरबार में लटका रहता बहादुर शाह उसकी बातों से लुफानंदोज होते जंग खत्म हुई तो बहादुर शाह के जनरल रूमी ख़ान की गद्दारी की वजह से बहादुर खान को शिकस्त हो गई जब हम खान तख्त पर मतमक्न हुआ तो किसी अहलकार ने हसब मामूल तोते का पिंजरा भी दरबार में लटका दिया मुख्तलिफ उमरा और सरदार हमियों के सामने पेश होने लगे आखिर रूमी खान भी आया उसे देखते ही हमाइयों ने कहा खुश आमदीद रूमी खान ये सुनते ही तोता चीखने लगा पट रूमी खान गद्दार फट रूमी खान गद्दार जब पाकिस्तान की तहरीक चल रही थी उस वक्त कायदम को यह एहसास था कि मुसलमानों की तरह हिंदू अछूत भी हिंदुस्तान का एक मजलूम तबका है चुनाचे पाकिस्तान बनते ही उन्होंने बंगाल के हिंदू अछूत जोगिंदर नाथ मंडल को वजीर क़ानून और मेहनत बनाया लेकिन गद्दार की फितरत तब्दील नहीं हो सकती नीशे अकरब नत तबीयत बिच्छू किसी कीने की बुनियाद पर डंक नहीं मारता है बल्कि ये तो उसकी फितरत का तकाजा है चुनाचे एक रोज वो चंद गैर अहम फाइलें लेकर जोगंदर राथ मंडल इस उम्मीद पर हिंदुस्तान फरार हो गया कि वहाँ उसे सुर्ख कालीन वाला इस्तेवाल मिलेगा लेकिन हिंदुस्तान के वजी अजम पंडित जवाहरलाल नेहरू भी इसी मिट्टी के बेटे थे उन्होंने गद्दार मंडल को मुँह न लगाया और वो कलकत्ते में जिल्लत और गुमनामी की मौत मर गया इफार खान का वाक़ जब पेश आया तो हम लोगों ने वाकई उसे एक साइंसदान समझा जिसके पास कुछ खुफिया मालूम होने का भी इम्कान था लेकिन जल्दी ये राज फाश हो गया कि वो भी बड़ा शिनसपासकुल था बहरहाल हमें जो भी सदमा था वो तो उस वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया जब ये मालूम हुआ कि वो इफार खान कादियानी है अमीरालमोमिन उमर पर जब कातलाना हमला हुआ तो आपने होश में आते ही पहला सवाल ये किया मेरा कातिल कौन है लोगों ने बताया कि फिरोज़ नामी एक ईरानी मजूसी ने काम किया है तो अमीर मोमिनीन ने फरमाया शुक्र है किसी मुसलमान ने यह हरकत नहीं की हमें यकीन है कि इफ्तार चौधरी की असली ज़ाहिर होती है हर पाकिस्तानी के मुँह से यह निकला होगा शुक्र है किसी मुसलमान ने हरकत नहीं की बहरहल हमें ये एहतियात करनी चाहिए कि इस शख्स की असलियत बयान करते वक्त हम ऐसी बातें न कह जाएँ जिसका नसर हो न पैर मसला दो जुलाई के रोजना जंग के मुताबिक पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के एक सीनियर साइंसदान डॉक्टर समर मुबारक ने इफार खान की कहानी को बिल्कुल बेबुनियाद करार देते हुए कहा कि ये सियासी मकासद के लिए पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के खिलाफ मगरब की मुहम का एक हिस्सा है उन्होंने कहा कि तुर कोई शख्स चौधरी है तो वो खान नहीं हो सकता और अगर ख़ान है तो चौधरी नहीं हो सकता खुदा जाने डॉक्टर समर मुबारक ने ये जौहरी कुलिया कहाँ से दरियाफ़ किया क्योंकि पाकिस्तान में और खसून पंजाब में ऐसे ख़ानदान पाए जाते हैं जिनके अरकान खुद को चौधरी भी लिखते हैं और ख़ान भी लिखते हैं मशहूर कादियानी वजीर जफरल्ला का पूरा नाम चौधरी जफरुल्ला खान था उन्होंने अपनी खुदनविश में ऐसे बहुत से अफराद का जिक्र किया है जो चौधरी भी थे और ख़ान भी थे उनमें बहुत से लोग मुसलमान भी थे और बहुत से कादियानी भी लतीफ़े के तौर पर यह सोचिए कि अगर नवाबजादे खान हो सकते हैं तो चौधरी खान क्यों नहीं हो सकता ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि नवाबजादों को तो नाजुक मिजाज शाह समझा जाता है जिन्हें देखते ही इंसान में ताब सुखन बाकी नहीं रहती इनके नाम के साथ ख़ान का फौलादी लायक कुछ जचता नहीं है बहल इस मौके पर एक नुक़ँ मेरे जहन में आया गारबन वुल्फ क्रोन ने पठानों के बारे में अपनी किताब दी पठानों की तरफ से ये कौल मनसूख किया है कि जो मुसलमान नहीं है वो पठान नहीं है तो अब जबकि पाकिस्तान के कानून के तहत कादियानी गैर मुस्लिम करार दिए गए हैं जो इस्लामी नुक़ नज़र से वो शुरू ही से थे तो वो पठान भी नहीं है यानी खान भी लिखने का इसक उनसे ख़ुद ब खुद छिन गया लिहाजा पहले अगर कोई चौधरी इफ्तार खान था तो वो अब सिर्फ चौधरी इफ्तार रह गया हमारी कौमी अहमियत और गैरत का तक ये है कि हमारे बच्चे बच्चे में ये जज्बा पैदा हो जाए कि वो गद्दारों का नाम सुनते ही कहने लगें फट चौधरी इफ्तार फट चौधरी इफ्तार कालाम आपने सुना फट चौधरी इफ्तार इसे तहरीर किया शाह फारूकी ने और ये शायद हुआ था सात जुलाई उन्नीस सौ अट्ठानवे को याद चाहता हूं अल्लाह हाफिज